रही हूँ काढ़ा। जैसे कि अब बरसात के दिन शुरू हो गए हैं, तो बरसात के दिनों में क्या होता है, हमें सर्दी खांसी जुकाम भी लग जाता है, छोटी छोटी बीमारियां शुरू हो जाती हैं। और साथ साथ आजकल कोरोना का भी पीरियड चल रहा है, तो उसमें भी कह रहे हैं हमें इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करनी है। तो ये काढ़ा दोनों चीज़ों में काम करेगा। ये मैं 4 से 5 लोगों की क्वांटिटी बना रही हूँ उनके लिए। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ मैं 4 गिलास पानी। ये गिलास मेरे मीडियम साइज के हैं, बड़े नहीं हैं ज़्यादा, छोटे नहीं हैं। मैंने 1 गिलास पानी डाला है। और अब इसके अंदर मैं डालूंगी ये 2 तेज पत्ता पानी में, 4 लौंग, काली मिर्च, 5 से 10 तुलसी के पत्ते, दालचीनी ऐसे 4-5 पीसेस में छोटे छोटे। और मैंने ये लिया इलायची के दाने, क्योंकि अभी थोड़ी गर्मियां हैं, जब सर्दियां होंगी तो हम मोटी इलायची भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गर्मियों में हम हरी इलायची लेंगे। हरी इलायची के 2 इलायची के दाने आएंगे। अब इसमें डालेंगे हम ये अदरक ग्रेट करके, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। साथ ही मैं अदरक के लिए आपको एक टिप भी देती हूँ। अदरक हम अक्सर लाते हैं तो क्या 2-4 दिन में बिल्कुल सिकुड़ सी जाती है, ख़राब हो जाती है। तो मैं अपनी जो अदरक को है ना फ्रीज़र में रखती हूँ। तो फ्रीज़र में रखने से अदरक, ये मेरी अदरक को रखे हुए कम से कम हफ्ता हो गया है, देखिए हफ्ते से भी ज़्यादा, ये वैसी की वैसी है। जब इसको डालना होता है मैं इसको ग्रेट कर लेती हूँ, थोड़ा सा इसके ऐसे छिलके में हटा लेती हूँ। ऐसे 1 इंच अदरक को आप इसमें ग्रेट कर लें। अब इसमें डालेंगे हम आधी चम्मच सौंठ पाउडर। वैसे तो ये अदरक का ही सब्स्टिट्यूट ही है, लेकिन मैं इसमें डालना आपको कहूँगी डालें अगर आपके पास है तो, नहीं तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। अब इस पानी को हम लगभग 10 से 15 मिनट तक अच्छे से पकने देते हैं, जब तक ये लगभग आधी क्वांटिटी में नहीं हो जाता। देखिए 10 से 15 मिनट हो गए हैं, हमारा काढ़ा अच्छे से बन चुका है और ये क्वांटिटी में भी हाफ हो गया है। अगर आप इसको मीठा करना चाहते हो तो इसके अंदर आप आधा थोड़ा गुड़ भी मिला सकते हैं। वैसे दालचीनी मीठा कर ही देती है, इसको पानी की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी कई लोग ऐसे भाई उनको पसंद नहीं होता, ज़्यादा मीठा चाहते हैं और भाई अच्छा लगे, तो इसमें आप ये थोड़ा आधा गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। या आपके पास शहद हो तो 1 चम्मच शहद गिरा। अब इसको थोड़ा सा गुड़ को हम इसमें मेल्ट कर लें 1 से 2 मिनट। देखिए हमारा काढ़ा बिल्कुल तैयार है। जब भी आपने इसको पीना हो तो इसको हल्का सा गर्म करें और छान कर सबको अपने घर में दें। रात को सोने से पहले इसको आधा कप जरूर पिएं और हफ्ते में 1-2 बार तो पी लें इसको आप। खांसी जुकाम से बचाएगा और एक तरह से इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करेगा।